आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ खौफनाक खलाई आवाज़ों के बारे में। एक्चुअली हम बात नहीं करने वाले, हम सुनने वाले कुछ खौफनाक खलाई आवाज़ों को जो कि नासा ने जारी कर दी है। सो अगर आप भी सुनना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। और तो बस कुछ नहीं है, लेट्स बिगिन। नासा ने निज़ाम शमसी में रिकॉर्ड की गई खलाई आवाज़ें जारी कर दी हैं, जिसे सुनकर लगता है कि तमाम सियारे बहुत गज़बनाक हो रहे हैं। नासा के इन आवाज़ों को जारी करने का मकसद दुनिया में कोई खौफ फैलाना नहीं है। नासा ने तो हैलोवीन के मौके पर इन आवाज़ों को जारी किया है। हैलोवीन अमेरिका में मनाया जाने वाला एक त्यौहार है जिसमें सब लोग डरावने मास्क लगाकर घूमते हैं। नासा ने जो आवाज़ें जारी की है वो असल में रेडियो एमिशन है, जिसे आवाज़ में बदला गया है। नासा का कहना है कि प्लाज्मा में उसकी आवाज़ ऐसी होती है जैसे समंदर बिपर गया हो। नासा ने जो दूसरी आवाज़ें जारी की हैं उनमें जहल मश्तरी की आवाज़ें भी शामिल हैं। नासा का कहना है कि जहल की आवाज़ें कैसीनी की मॉनिटर की हुई रेडियो एमिशन से कन्वर्ट की हुई है। सो अगर आप भी सुनना चाहते हैं इन आवाज़ों को तो इस वीडियो को आगे देखते रहें। और थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। ओके गाइज, उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। और अगर आप चाहते हैं कि इसी तरह की वीडियोस मज़ीद देखें तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं लाता रहता हूँ आपके लिए ऐसी ही वीडियोस। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।